So morning all bete, yesterday we were doing functions of promoter. First function being identification of an idea or an opportunity. Second is conducting feasibility studies. Third is getting name approved from registrar. So after the promoter has got the name of the company approved from the registrar, now is this time to move on to the next step, which is fixing up signatories to memorandum of association. Okay, so before explaining this point, I had started with what is memorandum of association. But a memorandum of association is an important document. It is also known as magna carta of a company. ठीक है, ये chartered document है company का. इसके बिना company form नहीं हो सकती है. Memorandum of association defines the objectives of the company. ठीक है, किस objective के लिए company form हुई है? जैसे मैंने आपको बताया था, let us say your objective is event organizing. Your company does the job of organizing events, be it marriages, be it retirement parties, be it birthday parties, any ceremony, okay, which you want to celebrate that event, because people nowadays spend a lot of money on events, right? Or large scale pe karte hain aur wo best dena chahte hain jinke paas paise hote hain. Or aajkal sabke paas itna time bhi nahi hota hai. Previous times mein kya hota tha, joint families hoti thi to har kaam ek family member divide kar lete the ke you will manage this, you will manage this. But these days families being nuclear, you have no helping hand. So you start with a new concept, you have come across a new idea, that of organizing event, right? Aur aapne company form kar li event organize karne ke liye. Theek hai bacche, to ab aap जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन अपना बनाओगे उसमें आपका ऑब्जेक्टिव क्या होगा? इवेंट ऑर्गेनाइजेशन. मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन जो है उसका एक पर्टिकुलर फॉर्मेट होता है, दैट वी विल बी सीइंग, इट इज गिवन इन योर बुक आल्सो. बट बिफोर सीइंग दैट, जस्ट गो थ्रू द क्लॉजेस व्हिच शुड बी देयर इन मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन. सो फर्स्ट इज नेम क्लॉज. सो बाय व्हाट नेम योर कंपनी विल बी नोन, बिकॉज बाय नाउ यू हैव गॉट योर नेम अप्रूव्ड, योर कंपनीज नेम अप्रूव्ड. So in the name clause, you are going to mention the name of the company by which it will be known to the general public. Second is with a registered office clause, where the registered office of your company is going to be situated. At this time, of course, because your company has not yet come into existence, you are yet to obtain certificate of incorporation. So of course you have just you have a vague idea aapne kahan pe company form karni hai, lekin exact address abhi aapke paas nahi hai. To registrar is baat ko samajhta hai, to wo kehta hai ki is clause mein filhal aap us state ka naam de dijiye jisme aapki company situate hone wali hai. So once you get certificate of incorporation, if within the span of 30 days you give the exact address of registered office, right? Then next is bete object clause. Like I told you, here you have to mention the objective for which your company is being formed. So it has two parts basically, main object and other object. Main object aapka kya hai, jaise is case mein event organizing. So other object में आपको कुछ भी लगता है, कोई any work which is any activity which is incidental to accomplishment of the main object, that you can write down. So बेटे any act which is beyond the object clause is not considered valid. अगर आपने अपनी MOA में event organizing objective लिखा है और कल को आप कोई ऐसा काम करते हो, let us say you start producing crackers, anything which comes to my mind I have spoken. So you know, production of crackers has nothing to do with the accomplishment of main objective or even incidental to this. So that act will be considered as invalid. Sometimes people do such kind of illegal work. कोई एक कंपनी फॉर्म कर लेते हैं और उस कंपनी के अंडर कुछ ऐसा एक्ट करने लग जाते हैं जो कि इलीगल होता है.
ठीक है, तो क्योंकि उनको एक आड़ मिली होती है, कंपनी तो है ही है, लेकिन कल को अगर किसी को पता चल जाता है कि आप कोई ऐसी एक्टिविटी कर रहे हैं जो इस ऑब्जेक्टिव के लिए ना तो जरूरी है, ना इधर इट इज असेंशियल फॉर द अकम्प्लिशमेंट ऑफ दिस ऑब्जेक्टिव, नॉर इट इज इंसिडेंटल फॉर द अकम्प्लिशमेंट ऑफ दिस ऑब्जेक्टिव, देन दैट एक्टिविटी विल बी कंसिडर्ड एज इनवैलिड. ओके, दिस टिल दिस वी हैव डिस्कस्ड यस्टरडे. Next is better liability clause. So in the liability clause, you will mention that the liability of the members of the company, it is limited to the unpaid value of the shares. Okay? So you have to write it down that yes, the liability, क्योंकि आप company form कर रहे हो और हम सबको पता है बेटे कि company जो है उसमें जो मेंबर्स हैं उनकी लायबिलिटी क्या होती है, इट इज लिमिटेड टू द अनपेड वैल्यू ऑफ द शेयर्स ओन्ड बाय देम. फॉर एग्जांपल, इफ अ शेयर होल्डर हैज से 100 शेयर्स एंड ही हैज बॉट द शेयर एट द प्राइस ऑफ रुपीज 10 पर शेयर, ठीक है, तो उसकी कॉन्ट्रीब्यूशन कितनी बनती है, 1000, but the company has called only 600, that is rupees 6 per share company ne call kiya hai. To kal ko agar ye company dissolve hoti hai, to in that case the liability of the member is limited to rupees 4 per share. Theek hai, har member ki to hame malum nahi na kisne kitne share liye hai, to hum is tarah se likhenge. Agar company ne 10 रुपए का एक शेयर बेचा है जिसकी फेस वैल्यू 10 रुपीज है, ठीक है, और उस पे के ऊपर रुपीज 6 मंगवाए हैं, ठीक है, अभी तक 6 रुपीज पर मेंबर मंगवाए हैं, तो कल को अगर ये कंपनी डिसॉल्व हो जाती है तो रुपीज 4 पर शेयर एवरी मेंबर इज लायबल टू पे. सो विच मींस द लायबिलिटी ऑफ द मेंबर्स इज लिमिटेड टू unpaid value of the shares. So this is what is mentioned in the liability clause. Okay, next is bete capital clause. What is mentioned in the capital clause? Capital clause mein ye mention hota hai ki company ki authorized capital kitni hogi. What is the meaning of authorized capital? Authorized capital bete kis word se bana hai? Authority. Har company incorporate hone se pehle रजिस्ट्रार को बताती है कि हाउ मच कैपिटल इट इज ऑथराइज्ड टू रेज फ्रॉम द मार्केट. सो लेट्स से कंपनी हैज फिक्स्ड ऑथराइज्ड कैपिटल टू बी रुपीज 50 लाख. मैं इसको फिगर्स में लिख देती हूँ, 50 लाख. सो वन थिंग दिस विल बी मेंशन कि एट द मोस्ट दिस कंपनी विल बी ऑथराइज्ड टू रेज रुपीज 50 लाख शेयर कैपिटल फ्रॉम द पब्लिक. और इससे ज्यादा कल को अगर कंपनी को पैसों की जरूरत पड़ेगी तो वो शेयर कैपिटल से नहीं रेज कर सकती, ठीक है. जितनी उसने ऑथराइज्ड कैपिटल इस क्लॉज में लिखी है, कैपिटल क्लॉज में, उससे ज्यादा ये कंपनी फंड्स नहीं रेज कर सकती थ्रू शेयर कैपिटल. Now the question arises, what if company is in need of funds, what will it do then? So in that case bete, it can raise funds from say banks or from other sources of finance, which again we will be, there is one chapter, whole chapter devoted to sources of finance, usme padhenge. To koi bhi ek source hai, wo apna finance raise kar sakti hai, lekin at the most it can raise share capital worth rupees 50 lakh from the public. ठीक है, so one thing capital clause में ये लिखा होता है कि authorized capital कितनी है. दूसरा, इस authorized capital को किस तरह से divide किया है. Suppose हमने share की face value रखी है 10 rupees 10 per share, तो यहाँ पे हम लिखेंगे 5 lakh shares at the rate of rupees 10 per share. ठीक है, so this has to be mentioned कि आपने अपनी कैपिटल को किस तरह से स्प्लिट किया है.
ठीक है, डिविजन हाउ यू हैव डिवाइड योर शेयर कैपिटल. सो अगर आपने फेस वैल्यू 10 रुपए रखी है और आप 50 लाख रुपए ऑथराइज आपकी कैपिटल है, यू विल डिवाइड इट इनटू ऑब्वियसली 5 लाख शेयर्स एट द रेट ऑफ रुपीज 10 पर शेयर. अगर आपने फेस वैल्यू 100 रुपीज रखी है, हर शेयर की वैल्यू 100 रुपए है, ठीक है, तो उस केस में हाउ मेनी शेयर्स यू कैन रेज? 50,000 शेयर्स. दिस हैज टू बी मेंशन्ड इन द कैपिटल क्लॉज. ठीक है, देयर इज वन थिंग एज ऑथराइज्ड कैपिटल. अब जरूरी नहीं है बेटे, अगर आपकी ऑथराइज्ड कैपिटल 50 लाख रुपीज है तो आपने सिंगल गो में ही 50 लाख रुपीज फंड्स रेज कर लेने हैं शेयर कैपिटल से. इनिशियली अगर आपको लगता है कि आप 25 लाख से अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, तो यू विल इशू ओनली 25, से फेस वैल्यू में 10 रुपीज ही लेके चल रही हूं, तो पहले आपने 5 लाख शेयर्स आपके ऑथराइज्ड कैपिटल है, लेकिन आप सिर्फ 25,000 रेज करना चाहते हैं, तो इस केस में योर इश्यूड कैपिटल विल बी 2,50,000 शेयर्स एट द रेट ऑफ रुपीज 10 पर शेयर. ठीक है, सो दिस विल बी योर इश्यूड कैपिटल. सो से आफ्टर 2-3 years यू वॉन्ट टू अगेन रेज मोर कैपिटल, यू स्टिल हैव द अथॉरिटी टू रेज 25 lakh rupees by issuing 2,50,000 shares. उसके बाद अगर आपको फिर से पैसों की जरूरत पड़ती है, आप अपनी authorized capital को use कर चुके हैं, अब आप और shares नहीं raise कर सकते और funds share capital से नहीं raise कर सकते. So this was about capital clause बेटे. Now next is association clause. So, association clause में क्या होता है बच्चे? See, you have made all these clauses, memorandum of association. अब आपको भी मालूम है, कोई भी document बेटे, अगर आप बनाते हो, तो it has to be, in order to prove it valid, it has to be signed by someone. ठीक है? If you give me an application, ma'am, I want to take admission in so and so class, and if this application is not, say, signed by you or your parents, ठीक है? तो इट विल नॉट बी कंसिडर्ड एज अ वैलिड. आपसे क्लास टीचर आपकी कभी भी ऐसे एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं करती है जब तक उसके ऊपर सिग्नेचर नहीं होते. आपने हमारे स्कूल में एडमिशन ली, आपने एक फॉर्म फिल किया, तो उसके नीचे एक सिग्नेचर का कॉलम है. आपकी रजिस्ट्रेशन गई CBSE में, आपने अपनी इंफॉर्मेशन फिल की, आपने साइन पुट किए. सो साइन करना उस डॉक्यूमेंट को वैलिडेट करना है. सो इसी तरह जब ये मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन बना लिया गया एक कंपनी का, जिसमें नेम लिख दिया, उसका रजिस्टर्ड ऑफिस लिख दिया, उसका ऑब्जेक्ट लिख दिया, लायबिलिटी लिख दी, कैपिटल लिख दी, उसके बाद बेटे दिस डॉक्यूमेंट हैज टू बी साइंड, इट हैज टू बी साइंड बाय सम पर्संस, दोस पर्संस हु स्टेट देयर इंटेंशन. ठीक है, लेट अस सपोज 4 जने मिलके ये कंपनी खोल रहे हैं. ठीक है, 4 प्रमोटर्स हैं, तो ये सारे एफर्ट कर रहे हैं, उन्होंने MOA बना लिया. नाउ इन द एंड आफ्टर दे हैव फॉर्म्ड दिस मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन, इन द एंड दे विल राइट वन लाइन दैट वी सो एंड सो नाम लिख के, या वी हुज नेम्स आर रिटन बिलो स्टेट अवर इंटेंशन टू बी एसोसिएटेड with the company and we also undertake to subscribe to the shares, we also undertake to subscribe to the shares mentioned against our names.
ठीक है, दिस इज बेटे, दिस शोज दैट यस यू आर रेडी टू बी एसोसिएटेड विद द कंपनी. आपने ये जो कंपनी फॉर्म की है, जिसका ये सारा डॉक्यूमेंट आपने बनाया है, ठीक है, आप अपनी इंटेंशन बता रहे हो कि हाँ भाई हम इस कंपनी के साथ जुड़ना चाहते हैं, हमारी सहमति है, हम अपना कंसेंट देते हैं. मोर ओवर हम ये भी बता कहते हैं वी अंडरटेक, अंडरटेक मीन्स वी गिव गारंटी दैट के हमारे नाम के आगे जितने भी शेयर्स लिखे हुए हैं हम उतने शेयर सब्सक्राइब करेंगे. से हेयर आई एम टेकिंग फोर नेम्स, से विनायक, आस्था, अमित, अनुज, ठीक है, ये 1 2 3 4 ये चार नाम है, ठीक है, ये चारों पर्सन कहते हैं हाँ जी हम इस कंपनी के साथ जुड़ना चाहते हैं. और जितने शेयर्स हमारे नाम के आगे लिखे हुए हैं, से 20,000, 30,000, जितनी जितनी इन्होंने कॉन्ट्रीब्यूशन की है, ठीक है, 50,000 एंड 1 lakh. सो लेट्स से 20,000 शेयर एट रुपीज 10 ईच है, तो इसकी कॉन्ट्रीब्यूशन कितनी आ गई, 2 lakh rupees. तो इस तरह से लिखा जाएगा और अपने नाम के आगे फिर ये साइन करेंगे यहाँ पर. They will be putting their signatures here. So this show that yes, they are ready to be associated with the company and they are ready to subscribe to the shares of the company as written against their names. Got it, bete? So our function was fixing up signatories to MOA. थोड़ा सा पीछे चलते हैं. आप कंपनी के प्रमोटर हो, ठीक है, आपने कंपनी का आइडिया सोच लिया, आपने फिजिबिलिटी स्टडी कंडक्ट कर ली, आपने नेम अप्रूव कर लिया. अब आपको वो पर्सन ढूंढने हैं जो कि एमओए को साइन करने को तैयार हैं, ठीक है. सो अगर आप चारों पर्सन ही प्रमोशन का काम कर रहे हो तो, और आप चारों पर्सन के पास इतनी कैपिटल है कि आप इतने शेयर्स लेने को तैयार हो, यू पुट अप योर सिग्नेचर, योर एमओए इज रेडी, ठीक है, एंड मिनिमम 2 मेंबर्स, यू शुड आल्सो नो दिस, अगर इफ यू आर फॉर्मिंग अ प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, मिनिमम 2 मेंबर्स आर रिक्वायर्ड टू साइन मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन. इफ यू आर फॉर्मिंग अ पब्लिक लिमिटेड कंपनी, मिनिमम 7 मेंबर्स आर रिक्वायर्ड टू sign memorandum of association. Okay, so after you have fixed up signatories, fixing up ka matlab yehi hai beta, you have to take guarantee from them ke haan bhi kal ko aap company ke itne shares subscribe karne ko taiyar ho. Ye na ho, isse kya hota hai, aisa na ho ki aapne sara kaam kar liya, theek hai, to kal ko jab aap char jane kaam kar rahe ho to aap mein se ek kehta hai, आपने उसको बोला चलो अपनी कैपिटल लेके आओ, और वो कहता मेरे पास तो पैसे है ही नहीं है, मैंने तो कभी कहा ही नहीं था कि मैं कंपनी में के में इन्वेस्ट करूंगा, या ऐसे है मेरे पास, आई डू नॉट हैव द कैपेसिटी टू बाय शेयर्स. सो इसीलिए हर एक की कैपेसिटी के अकॉर्डिंग कोई कितना शेयर लेना चाहता है, आपके पास एक रिकॉर्ड हो जाएगा, सो दैट यू कैन प्रोसीड अहेड विद द नेक्स्ट स्टेप ऑफ प्रमोशन. गॉट इट बेटे? यहां तक किसी को कोई डाउट? Raise your hands if you are having any doubt. Memorandum of association detail में अभी कुछ कर ली है, लेकिन functions के बाद एक बार फिर से discuss कर लेंगे, ठीक है? So moving ahead to the next function of the promoter, which is appointment of professionals. बेटे अब देखो, आपको कुछ professionals appoint करने पड़ेंगे. क्योंकि जो लोग कंपनी फॉर्म करने का सोच रहे हैं, दे माइट नॉट बी बिलोंगिंग टू से बिजनेस कम्युनिटी, और दे माइट नॉट बी अवेयर ऑफ द प्रोविजंस ऑफ द कंपनीज एक्ट, राइट? सो यू हैव टू अपॉइंट प्रोफेशनल्स लाइक ऑडिटर्स, आल्सो बैंकर्स, ठीक है, मर्केंटाइल बैंकर्स. मर्केंटाइल बैंकर्स कौन से होते हैं? मर्केंटाइल बैंकर्स बैंकर्स वो होते हैं जो कंपनी के शेयर्स में डील करते हैं, जो शेयर्स में लोगों को शेयर्स भी बेचते और खरीदते हैं. तो दूसरे बैंकर्स भी कंपनी को अपॉइंट करने पड़ेंगे. ये प्रोफेशनल्स इसलिए अपॉइंट करने जरूरी हैं क्योंकि कंपनी को
फॉर इनकॉर्पोरेट कराने के लिए हमें डॉक्यूमेंट्स, कुछ इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स बनाने की जरूरत है जिसकी नॉलेज प्रमोटर्स को नहीं हो सकती, ठीक है। सो दैट्स व्हाई दे हैव टू अपॉइंट सर्टन प्रोफेशनल्स, ठीक है बच्चे। सो दिस बिकम्स अवर नेक्स्ट स्टेप, अपॉइंटमेंट ऑफ प्रोफेशनल्स। एंड नाउ द लास्ट स्टेप विच इज प्रिपरेशन ऑफ necessary documents. You have to prepare important documents for the incorporation of the company. आपको company incorporate करानी है तो इन professionals की help लेके आपको बेटे कुछ important documents जो हैं वो prepare कराने पड़ेंगे. These documents are, one, you have already discussed, memorandum of association, another articles of association, ठीक है, then consent of directors, ठीक है, ये documents prepare हो जाएंगे. so ये documents आप अपने जो है registrar को submit करा देंगे और रजिस्ट्रार इन डॉक्यूमेंट्स को देखने के बाद आपको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन इशू कर देगा, ठीक है। नाउ बिकॉज दीज आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स जिसके बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए, वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट दीज डॉक्यूमेंट्स इन डिटेल.